गर्मी के दिनों में एसी कैसे हमें ठंडी हवा देता है, क्या आपने कभी सोचा है? एसी के अंदर एक खास गैस होती है जिसे रेफ्रिजरेंट कहते हैं। ये गैस कंप्रेसर में दबाई जाती है, जिससे ये गर्म हो जाती है। फिर ये गर्म गैस कंडेंसर कॉइल में जाकर ठंडी होती है और तरल में बदल जाती है। इसके बाद ये तरल एक छोटे नोजल से होकर इवेपोरेटर कॉइल में पहुंचता है, जहां ये फिर से गैस में बदलकर आसपास की गर्मी सोख लेता है। यही ठंडी हवा पंखे के जरिए आपके कमरे में आती है और इस प्रक्रिया को बार बार दोहराकर एसी आपको ठंडक देता है।